आज केटल में साबूदाना की खीर बनाएंगे। इसके लिए मैंने केटल में 1 कप मिल्क लिया है। मैंने यहाँ बॉइल्ड मिल्क लिया है। अब इसमें साबूदाना ऐड करेंगे जिसे मैंने सिंपली वॉश किया है। इसे मैंने भिगोकर नहीं रखा था। अब इसे इसमें ऐड करेंगे और हाफ कप वाटर ऐड करेंगे क्योंकि मैंने यहाँ पर इसे भिगोया नहीं है, इसलिए यहाँ वाटर ऐड कर देंगे। अब इस साबूदाना को इसके सॉफ्ट और ट्रांसपेरेंट होने तक इसे हमें कुक करना है। क्योंकि इसमें मैंने मिल्क ऐड किया है तो मिल्क बहुत ही जल्दी ऊपर की ओर आता है केटल में, तो इसे आप बहुत ही केयरफुली इसे आप बॉईल करें। और इसी तरह इस केटल को बेस से हटा कर हमें इसे बॉईल करना है। 5 से 10 मिनट लगेंगे इसे कुक होने में। और ये देखिए हल्का कुक हो चुका है। अब इसमें 1 बड़ा चम्मच हम यहाँ पर शुगर ऐड करेंगे और बस ये सुपर टेस्टी साबूदाना खीर रेडी है, जिसे आप कभी भी रेडी कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। गुड बाय।